आती बढ़े तो आया बाघ गब्बू, जिसने खोला जंगल का पहला फिटनेस क्लब। पत्ते से एंट्री नहीं मिलेगी, स्क्वैट्स कर हिरण भैया, ये है गब्बू का जिम। शहद खाने से पहले 20 पुशअप्स, यहाँ मिठाई नहीं मेहनत मिलती है। अब जंगल को फिटनेस चाहिए और गब्बू बाघ बनाएगा सबको फौलादी। चीट डे पर गब्बू ने पकड़ी फ्रिज की चोरी। अब कौन खाएगा केक अगर गब्बू बाघ ने आपको हंसाया? तो लाइक ठोकिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, वरना गब्बू पकौड़े छीन लेगा।